गाइस तो फाइनली इस साल की बारिश स्टार्ट हो चुकी है गोवा में। पहला क्या आज का दिन है 3 बज चुकी है और देखिए बाबा काला बादल रे। ये देखो भाई रोड का काम चालू है, मजा आने वाला है बाबा। ये वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करो। मौसम बड़ा ही बेईमान है रे बाबा।